दोस्तों, बैग पैक कर लिया आपने? कहीं जा रहे हैं क्या? नानी के घर, मौसी के घर या बुआ के घर? कहीं तो जा रहे होंगे, या फिर दोस्तों के साथ गोवा जा रहे हैं। कहीं भी जा रहे होंगे, पर जा तो ट्रेन से ही रहे होंगे, है ना? क्योंकि ट्रेन की सवारी होती ही इतनी मनोरंजक और आरामदायक है कि हर भारतीय सबसे पहले ख्याल में रेल ही लाता है कि भाई रिजर्वेशन करा लो वरना मिलेगा नहीं। क्या आपने कभी सोचा है कि ये रेल हमारे लिए इतनी इम्पोर्टेंट क्यों है? क्यों हमें इसी में जाना इतना पसंद है? तो आइए दोस्तों, जानते हैं भारतीय रेल के बारे में कुछ रोचक तथ्य। परिवहन क्षेत्र और खासकर रेलवे नेटवर्क किसी भी देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ माना जाता है। इंडियन रेल केंद्र सरकार के रेल मंत्रालय के अधीन आती है। भारतीय रेलवे दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। पहले नंबर पर अमेरिका, दूसरे नंबर पर चीन और तीसरे नंबर पर रूस आता है, और भारत चौथे नंबर पर, जिसके कुल रेल नेटवर्क की लंबाई 70,000 किलोमीटर है। भारतीय रेलवे ने ट्रैक को इतना बड़ा कर दिया है कि ये पूरी पृथ्वी के चारों ओर 1.5 बार घुमाया जा सकता है। जी हाँ, इतनी बड़ी है भारतीय रेलवे की ट्रैक की लंबाई। दोस्तों, हमें किताबों में पढ़ाया जाता है कि भारत में पहली यात्री ट्रेन 16 अप्रैल 1853 को चलाई गई थी। इसने मुंबई के बोरी बंदर स्टेशन से ठाणे के बीच 34 किलोमीटर की दूरी तय की थी। इस ट्रेन को चलाने के लिए साहिब, सिंध और सुल्तान नाम के 3 इंजन लगाए गए थे। उद्घाटन के दिन इसमें 400 लोगों ने यात्रा की थी। इस दिन सार्वजनिक अवकाश घोषित किया गया था। लेकिन जरा रुकिए, हमें ये नहीं बताया गया कि पहली ट्रेन वास्तव में 22 दिसंबर 1851 को रुड़की और पिरान कलियार के बीच चली थी। इस ट्रेन का काम एशिया के पहले एक्वाडक्ट को पूरा करने के लिए निर्माण सामग्री के परिवहन के लिए था। ये एक्वाडक्ट गंगा नहर से सोलनी नदी को पार करने के लिए बनाया गया था। पूर्वी भारत की पहली यात्री ट्रेन 15 अगस्त 1854 को शुरू हुई थी। ये ट्रेन हावड़ा से हुगली स्टेशन के बीच 24 मील की दूरी में चली थी। वहीं दक्षिण भारत की पहली यात्री ट्रेन 1 जुलाई 1856 को चली। ये ट्रेन रोयापुरम वेसरापड़ी से वलाजहा रोड के बीच 97 किलोमीटर की दूरी में चलाई गई थी। 3 फरवरी 1925 को भारत में पहली इलेक्ट्रिक पैसेंजर ट्रेन विक्टोरिया टर्मिनस और कुर्ला के बीच में चली। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि पहले रेलमार्ग का निर्माण 2 भारतीयों ने किया था? जी हाँ, इनका नाम था जगन्नाथ शंकर सेठ और जमशेद जी भोये। भारतीय रेलवे रोजाना 22 मिलियन यानी 2 करोड़ 20 लाख से अधिक यात्रियों को अपनी मंजिल तक पहुंचाती है। आपको जानकर यह हैरानी होगी कि इंडियन रेलवे में रोजाना ऑस्ट्रेलिया की कुल आबादी के बराबर और ग्रीस की आबादी के तो 2 गुने से भी ज्यादा लोग सफर करते हैं। पूरे साल में देखें तो भारतीय रेलवे 720 करोड़ यात्रियों को सफर कराता है। कितना ह्यूज नंबर है ना, जो देश की जनसंख्या का 6 गुना है। भारत में 7,349 रेलवे स्टेशन हैं, जिनमें प्रतिदिन 20,000 से अधिक यात्री ट्रेनें चलाई जाती हैं। वहीं सामान ढुलाई की बात करें तो देश में रोजाना 9,200 मालगाड़ियां चलती हैं। 2 साल में डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर बनने के बाद तो गुड्स ट्रेन की संख्या और बहुत ज्यादा बढ़ने वाली है। भारतीय रेल दुनिया के 8वें सबसे बड़े नियोक्ता के रूप में जाना जाता है। इसमें 14 लाख लोग काम करते हैं। भारत में सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला डिपार्टमेंट भी इंडियन रेलवेज ही है। दूसरे नंबर पर भारतीय सशस्त्र बल या आर्मी है, जिसमें लगभग 13 लाख जवान कार्यरत हैं। अब बात करते हैं कुछ छोटी छोटी मगर हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाने वाले सवालों की। सभी दोस्तों से अनुरोध है कि कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और इस वीडियो को शेयर और लाइक करें। धन्यवाद। सबसे लंबा और बड़ा स्टेशन या प्लेटफॉर्म, ये है गोरखपुर जंक्शन, जिसकी स्थापना 89 साल पहले 1930 में हुई थी। 6 अक्टूबर 2013 से दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म बन गया है। इसकी कुल लंबाई 1366 मीटर है। रेलवे लाइनों की संख्या के हिसाब से मथुरा जंक्शन भारत का सबसे बड़ा जंक्शन है। मथुरा जंक्शन से 7 रेलवे लाइनें अलग अलग दिशा में निकलती हैं। आगरा कैंट, भरतपुर, अलवर, दिल्ली, अचनेरा, कासगंज, और दूसरी तरफ वृंदावन तक मीटर गेज यानी छोटी लाइन भी है। दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल भी भारतीय रेलवे के अंतर्गत ही आता है, जो कि चेनाब रेलवे पुल से जाना जाता है। ये जम्मू कश्मीर के रियासी जिले में स्थित है। ये पुल एफिल टावर से भी ऊंचा है और कुतुब मीनार से तो 5 गुना ऊंचा है।
जम्मू और कश्मीर में पीर पंजाल रेलवे सुरंग 11.25 किलोमीटर की लंबाई के साथ भारत में सबसे लंबी रेलवे सुरंग है। केरल में वेम्बनाड रेलवे पुल भारत का सबसे लंबा रेलवे पुल है। इसकी लंबाई 4.62 किलोमीटर है। भारत की सबसे धीमी रफ्तार की ट्रेन ऊटी से मेट्टुपलायम के बीच पैसेंजर ट्रेन है। इसकी स्पीड सिर्फ 10 किलोमीटर प्रति घंटा है। क्या आपको पता है भारतीय रेलवे का सबसे लंबा रूट कौन सा है? यह है विवेक एक्सप्रेस ट्रेन का, जो कि डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी के बीच चलती है और इसकी कुल लंबाई है 4286 किलोमीटर, जो ये 82 घंटे 30 मिनट में पूरा करती है। भारतीय रेलवे में एक ऐसी ट्रेन भी है दोस्तों, जो सिर्फ 3 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यह है नागपुर रेलवे स्टेशन और अजनी रेलवे स्टेशन के बीच चलने वाली ट्रेन। त्रिवेंद्रम हजरत निजामुद्दीन राजधानी एक्सप्रेस एक ऐसी ट्रेन है जो बिना रुके 2 स्टेशनों के बीच सबसे ज्यादा दूरी तय करती है और ये दूरी है 528 किलोमीटर। वडोदरा से चलकर ये ट्रेन 528 किलोमीटर दूर कोटा तक 6 घंटे में पहुंचती है। भारतीय रेलवे दुनिया में सबसे पुराने भाप इंजन का मालिक है और ये इंजन अभी भी चालू हालत में है। 1855 में बनाए गए इस इंजन का निर्माण लीड्स इंग्लैंड में किया गया था। ये 1998 में गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में सूचीबद्ध भी है। मार्च 2000 में इंजन को अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक ब्यूरो बर्लिन द्वारा हेरिटेज अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। तो दोस्तों, ये तो थे इंडियन रेलवे के बारे में कुछ फैक्ट्स। अब आपको हम भारतीय रेलवे के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग तथ्य बताते हैं जिन्होंने पूरी दुनिया में अपना डंका बजाया हुआ है। गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में नई दिल्ली रेलवे स्टेशन को दुनिया के सबसे बड़े रूट रिले इंटरलॉकिंग सिस्टम से पुरस्कृत किया गया है। यूनेस्को द्वारा 4 भारतीय रेलवे साइटों को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है। ये इस प्रकार हैं: 1999 में हिमालयन रेलवेज की दार्जिलिंग, 2004 में मुंबई की सीएसटी बिल्डिंग, 2005 में नीलगिरी माउंटेन रेलवे और 2008 में कालका शिमला रेलवे। दुनिया भर से पर्यटक यूनेस्को द्वारा घोषित इन विश्व धरोहरों का दीदार करने आते हैं। देश में कोने कोने में जाने वाली भारतीय रेल पड़ोसी देश पाकिस्तान और बांग्लादेश में भी अपनी रेलगाड़ियां चलाती है। जहां समझौता एक्सप्रेस और थार एक्सप्रेस भारत पाकिस्तान के बीच चलती है, वहीं मैत्री एक्सप्रेस भारत और बांग्लादेश के बीच में चलती है। समझौता एक्सप्रेस भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय सीमा ट्रेन थी। दोस्तों, क्या आपको पता है कि लगभग 50 साल तक रेलगाड़ियों में शौचालय की सुविधा ही नहीं थी? दरअसल ओखिल चंद्र सेन नाम के एक यात्री ने लंबे सफर के दौरान ट्रेन में शौचालय के ना होने को लेकर अंग्रेजी सरकार से शिकायत की थी। ये पत्र अभी भी रेल संग्रहालय नई दिल्ली में संरक्षित है। ट्रेनों में शौचालय पहली बार प्रथम श्रेणी के लिए 1891 में और निम्न श्रेणी के लिए 1907 में पेश किए गए थे। भारतीय रेलवे में शौचालय की शुरुआत वर्ष 1909 में हुई थी। दोस्तों, वैसे तो रेल का सफर बहुत ही मनोरंजक और सुरक्षित होता है, लेकिन रेलवे के सफर का एक डरावना पहलू भी है। जब कभी किसी ट्रेन का एक्सीडेंट होता है तो वो एक बहुत बड़ी संख्या में लोग एक साथ मारे जाते हैं, क्योंकि ट्रेन में हजारों लोग एक साथ सफर कर रहे होते हैं। भारत की सबसे घातक रेल दुर्घटना 9 जून 1981 को हुई थी। बिहार में बागमती नदी में एक यात्री ट्रेन गिर गई, जिसमें 800 लोग मारे गए थे। वेंकटानार सिम्म राजूवारीपेटा भारत का सबसे लंबे एकल नाम वाला स्टेशन है, जबकि पुरैची थलाइवा डॉक्टर एमजी रामचंद्रन सेंट्रल रेलवे स्टेशन भारत का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन नाम है। गया एक बार बोल के देखिए ना आप, वेंकटानार सिम्म राजूवारीपेटा पुरैची थलाइवा डॉक्टर एमजी रामचंद्रन सेंट्रल रेलवे स्टेशन। भाई हम भी थक गए। वहीं दूसरी तरफ गुजरात में ओड और उड़ीसा में इब सबसे छोटे नाम वाले स्टेशन हैं। तो दोस्तों, बोर तो नहीं हुए ना आप? अरे बोर कैसे होंगे, हम आपको इतनी मज़ेदार बातें जो बता रहे हैं। तो बस तुरंत हमारे चैनल का सब्सक्राइब बटन दबाइए और शेयर और लाइक कर दीजिए। दोस्तों, अब हम आपको भारतीय रेलवे के बारे में कुछ अजीबो गरीब फैक्ट्स बताते हैं जो आपने कहीं भी नहीं सुने होंगे। दोस्तों, क्या आपको पता है कि भारत की चारों दिशाओं या सभी दिशाओं में सबसे आखिर में स्थित स्टेशन कौन कौन से हैं? भारत के उत्तर में सबसे आखिर में जो रेलवे स्टेशन है वो है जम्मू कश्मीर का बारामूला। वहीं पश्चिम भारत का सबसे आखिरी स्टेशन गुजरात में भुज के पास नलिया है। भारत का दक्षिणी छोर पर सबसे आखिरी स्टेशन कन्याकुमारी है। भारत के पूर्व में सबसे आखिरी स्टेशन लेडो है। दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसा स्टेशन सुना है जो है तो एक ही लेकिन 2 अलग अलग स्टेट्स में आता है? इंडिया पाकिस्तान पार्टीशन पर बनी फिल्म बेगम जान तो आपको याद ही होगी कि कैसे एक अंग्रेज अफसर माउंटबेटन की नादानी ने बेगम जान के कोठे के बीचों बीच से पाकिस्तान और भारत की अलग करने वाली रेड क्लिफ लाइन निकाल दी थी।
पर क्या आपने कभी ऐसा स्टेशन देखा या सुना है जो एक साथ दो अलग प्रदेशों में हो? जी हाँ, नवापुर और भवानी मंडी दो ऐसे ही स्टेशन हैं। नवापुर का रेलवे स्टेशन का आधा हिस्सा महाराष्ट्र में तो दूसरा हिस्सा गुजरात में है। इसी प्रकार भवानी मंडी स्टेशन मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों राज्यों में आता है। तो दोस्तों, ये तो बात हो गई एक ऐसे स्टेशन की जो कि है तो एक ही लेकिन दो अलग अलग स्टेट्स में आता है। लेकिन क्या आपने कभी ऐसा सुना है कि एक ही स्टेशन के दो अलग अलग नाम हो? जी हाँ, एक ही स्थान पर दो स्टेशन श्रीरामपुर और बेलापुर महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले के दो अलग अलग स्टेशन हैं। ये दोनों स्टेशन एक ही जगह स्थित हैं, लेकिन श्रीरामपुर स्टेशन रेलवे ट्रैक के इधर है तो बेलापुर स्टेशन दूसरी तरफ। नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे पर पश्चिम बंगाल में सिलीगुड़ी भारत का एकमात्र स्टेशन है जिसमें कि सभी तीनों रेलवे गेज, ब्रॉड गेज, मीटर गेज और नैरो गेज यानी कि बड़ी लाइन, छोटी लाइन और डायमंड क्रॉसिंग। आपने कभी डायमंड क्रॉसिंग के बारे में सुना है? दो रेलवे ट्रैक्स एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पर क्रॉस करके निकलती हैं। नागपुर में एक ऐसा अनोखा स्थान है जहां ट्रेनें पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण हर दिशा में एक ही जगह से जाती हैं। दुनिया में ऐसे नज़ारे बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। वैसे तो भारतीय रेलवे का हर स्टेशन भीड़ भाड़ और ट्रेनों की आवाजाही से खचाखच भरा ही रहता है। ट्रेन की आवृत्ति के मामले में सबसे व्यस्त जंक्शन कोलकाता में हावड़ा जंक्शन है, जहां रोजाना 974 ट्रेनें रुकती हैं। हावड़ा जंक्शन से रोजाना लगभग 210 ट्रेनें आती और जाती हैं, जिनमें से कुछ ट्रेनें ऐसी हैं जिनका एक दिन में हावड़ा जंक्शन पर आना और जाना कई बार हो जाता है। इस तरह कुल मिलाकर हावड़ा जंक्शन से 974 ट्रेनें जाती हैं। इसमें 23 प्लेटफॉर्म्स हैं। पूरे भारतीय रेलवे प्रणाली में सबसे बड़ी संख्या में प्लेटफॉर्म हावड़ा जंक्शन पर ही हैं। दोस्तों, आपने डबल डेकर बस के बारे में तो बहुत सुना होगा। लंदन में चलती हैं, मुंबई में चलती हैं, लेकिन क्या आपने डबल डेकर ट्रेन के बारे में सुना है? जी हाँ, अहमदाबाद मुंबई सेंट्रल डबल डेकर एक्सप्रेस भारत की पहली डबल डेकर ट्रेन है। दोस्तों, वैसे तो आपको पता ही है कि मेट्रो ज़मीन के अंदर चलती है, इसमें नई बात नहीं है। लेकिन अगर हम आपको ये बताएं कि भारतीय रेलवे जल्द ही भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन सेवा शुरू करने जा रही है, तो आपको कैसा लगेगा? आपको बहुत खुशी होगी। जी हाँ, ये मेट्रो ट्रेन कोलकाता में हुगली नदी के नीचे से चलाई जाएगी और यात्रियों को पानी के भीतर के अनूठे रोमांच का अनुभव कराते हुए आवागमन को आसान बनाएगी। गाड़ियों की आवाजाही के लिए 2 सुरंगों का निर्माण पहले से ही किया जा चुका है और बहुत ही जल्द आप हुगली नदी के नीचे से होकर सवारी कर सकेंगे। दोस्तों, जिस तरह भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, इसी तरह भारतीय रेलवे का भी एक प्रतीक है। इसे शुभांकर कह लीजिए या फिर मैस्कॉट। ये हाथी के रूप का है और इसका नाम भोलू है। इसे गार्ड एलिफेंट भी कहा जाता है। दोस्तों, भारतीय रेलवे चोरों से बहुत परेशान है। जी हाँ, चोर भारतीय रेलवे को हजारों करोड़ का नुकसान पहुंचाते हैं। कभी एसी कोचेस से तकिए और कंबल चुरा लेंगे या फिर कभी फैन और लाइट खोल कर ले जाएंगे। अरे यहाँ तक तो तब भी ठीक था, टॉयलेट में जो मग रखा होता है ना जिससे कि हम और आप धोते हैं, अरे वो मग तक चुरा कर लोग ले जाते हैं, इसीलिए तो उसे आजकल जंजीर से बांधा जाता है। इन्हीं चोरों से निपटने के लिए रेलवे ने एक नया जुगाड़ खोजा है। जी हाँ दोस्तों, हमारे यहाँ घरों में जो बिजली सप्लाई होती है वो 220 वोल्ट की होती है और सारे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण उसी से चलते हैं। पर रेलवे ने अपने फैंस और लाइट 110 वोल्ट पर चलाने शुरू कर दिए हैं। यानी कि अगर कोई चोर पंखा खोल कर ले जाए और अपने घर पर चलाए तो वो चलाते ही फूक जाएगा। अब चलाओ बेटा तुम। इंडियन रेलवे में कंप्यूटराइज्ड रिजर्वेशन 1986 में नई दिल्ली में शुरू हुआ था। और दोस्तों, आप में से बहुत से लोग ऐसे भी होंगे जिनको रेलवे में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होगा। रेलवे के बारे में जानकारी लेना, रेलवे की चीज़ों को देखना, पुरानी रेलवे की चीज़ों को संग्रहित करना या फिर उनके बारे में जानकारी लेना। तो इन्हीं लोगों के लिए भारतीय रेलवे में 8 रेलवे म्यूजियम्स भी हैं जो कि दिल्ली, पुणे, कानपुर, मैसूर, कोलकाता, चेन्नई, घुम और तिरुचिरापल्ली में हैं। इनमें से दिल्ली में स्थित नेशनल रेलवे म्यूजियम एशिया का सबसे बड़ा रेलवे म्यूजियम है। दोस्तों, कहीं आप बोर तो नहीं हो गए? तो चलिए ये जानकारी अब यहीं ख़त्म करते हैं। और दोस्तों, अगर आपको भारतीय रेलवे के बारे में कुछ और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स पता हैं तो हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे इस वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। तब तक हम आपके लिए रेलवे से जुड़ा एक और नया वीडियो पेश करने की कोशिश करते हैं।